Hello students, welcome back to the 247. My name is Sonu and this is our daily current affairs show. So in today's show we are going to discuss some important questions which are related to 12th and 13th June. Okay, so before that here is something for you which is very important for us. The same boiling water that softens the potato hardens the egg. That means it's about what you are made of. Note the circumstances. It doesn't matter what your circumstances are. You might be having some bad situation. You might be experiencing some good situation. But how you would react to that situation is what that matters the most. Okay. So you have to be strong in any situation of the life. Doesn't matter if you are feeling low, if you are feeling demotivated, you have to keep yourself improved. You have to keep yourself motivated. Okay, so that makes you a great human beings. So always remember that if you will never give up, you will motivate yourself, then you will definitely be successful in your life. Okay, so let's move to the very first question of this session. But before that, you have to like this session and do share this session with your friends. So here is the very first question. This question is related to a day. Which day is observed as World Day Against Child Labor? कौन सा दिन जो है वो World Day Against Child Labor की तरह मनाया जाता है? ये question आपसे पूछा गया है. You can also tell me what was the theme of that day. So here is the correct answer is 12th June. That is option number B is the correct answer here. आपको इस question से जो याद रखना है वो आपको 12th June याद रख लेना है. Now the question is इसको कौन सी organization मनाती है? So International Labor Organization conducts the World Day Against Child Labor. And where is the headquarter of International Labor Organization? It is in Geneva, Switzerland. So these are some of the things that you have to remember here. International Labor Organization was established in 1919. Okay. So these were some of the things that you should remember from this point. Now the theme of the day was children should not work in fields. Children ko field mein kaam nahi karna chahiye, but they should work on their dreams. Unko kya kaam karna chahiye? Apne dreams ko build karne mein kaam karna chahiye. So this was the theme of World Day Against Child Labor, which was celebrated on 12th June by International Labor Organization. Who is the head of International Labor Organization? Guy Ryder. Guy Ryder is the head of International Labor Organization, which is situated in Geneva, Switzerland. So these were some of the points that we should know. Next question is, name the cyclonic storm that hit most part of Gujarat, Mumbai and Goa recently. Abhi ek cyclonic storm aaya hai, ek sea storm aaya hai. जिसने हिट किया है हमारे गुजरात, मुंबई और गोवा के रीजन्स को, कोस्टल एरियाज़ को, तो उस साइक्लोन का क्या नाम है? आपको पता है यहाँ पे फोनी जो साइक्लोन आया था उसने किसको हिट किया था? उसने ओडिशा और आंध्र प्रदेश के रीजन्स को हिट किया था. यहाँ पे जो साइक्लोन का नाम है वो ऑप्शन नंबर सी है, दैट इज़ वायु. अब यहाँ से आपको जो साइक्लोन का नाम याद रख लेना है वो वायु याद रख लेना है, जिसने दैट हिट ईस्ट सेंट्रल अरेबिक सी. उसने ईस्ट सेंट्रल अरेबियन सी जो है उसको हिट क्या है. सो वायु इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन. नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट यहाँ पर जो आपका स्लाइड है उसमें है, गुजरात के नज़दीक से इस तरह से निकल जाएगा वायु तूफान, यानी उस तूफान का नाम क्या है? वायु है. और वो यहाँ से जो गुजरात रीजन है उसके पास से ऐसे निकलने वाला है, ऐसा कुछ एस्टिमेशन लगाया गया है बाय द वेदर डिपार्टमेंट. ठीक है, हमारा जो वेदर डिपार्टमेंट है उसने ऐसा कुछ एस्टिमेशन यहाँ पर लगाया है. नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, PM Modi is on a two-day visit to attend the SCO Summit 2019 in which city? जो शांघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की समिट होने वाली है, ये कौन सी सिटी में होने वाली है जहाँ पर हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी विजिट पर गए हैं? दिस इज अ क्वेश्चन फॉर यू. नाउ द करेक्ट आंसर हियर इज कैपिटल ऑफ किर्गिस्तान, दैट इज ऑप्शन नंबर डी इज द करेक्ट आंसर. बिश्केक is the venue of SCO Summit 2019. ये हमें याद रख लेना है. Where is the headquarter of SCO? SCO का headquarter कहाँ पर है? It is in Beijing, China. ओके, सो बीजिंग चाइना में हेडक्वार्टर है एससीओ का. अब इसकी जो मीटिंग होने वाली है वो बिश्केक में होने वाली है. बिश्केक जो है वो किर्गिस्तान की कैपिटल है. किर्गिस्तान की कैपिटल बिश्केक है, करेंसी इज सोम. यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है चाइना के प्रेसिडेंट सी जिनफिंग से मिलने वाले हैं, रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमिर पुतिन से मिलने वाले हैं, एज वेल एज अफगानिस्तान के प्रेसिडेंट जो हैं अशरफ घानी जो हैं उनसे भी वो वहाँ पर मिलने वाले हैं. इसका जो मेन फोकस रहने वाला है विजिट का वो टेररिज्म रहने वाला है. मेन टॉपिक जो यहाँ पर रहेगा वो होगा टेररिज्म. यहां पर आपसे पूछा जा सकता है, हु इज द हेड ऑफ एससीओ, दैट इज शांघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन जो है उसके हेड का क्या नाम है? शांघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के हेड का नाम है व्लादिमिर नोरोव.
NOROV जो है आपको यहाँ पर याद रखना है, व्लादिमीर नोरोव जो है ही इज़ द हेड ऑफ SCO. ओके, आई होप दीज थिंग्स आर क्लियर टू यू. नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच कंट्री इन्वाइटेड इंडिया टू अटेंड आउटर सेशन एट द G7 समिट. जो G7 समिट होने वाली है उसमें इंडिया को कौन सी कंट्री ने इन्वाइट किया है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है. इन्वाइट क्यों किया है, क्योंकि वहाँ पर ही ये समिट होने वाली है. सो द कंट्री नेम इज ऑप्शन नंबर बी, दैट इज़ फ्रांस. फ्रांस ने इन्वाइट किया है इंडिया को टू अटेंड द G7 समिट. नाउ इट वॉज द 45th एडिशन. ये जो एडिशन होने वाला है इट विल बी द 45th एडिशन ऑफ द G7 समिट. फ्रांस की कैपिटल क्या है, पेरिस, एंड द करेंसी इज यूरो. फ्रांस, पेरिस, यूरो आपको यहाँ से याद रख लेना है. नेक्स्ट क्वेश्चन इज अकॉर्डिंग टू ग्लोबल मार्केट रिसर्च रिपोर्ट विच वन इज द टॉप ग्लोबल ब्रांड. ग्लोबल मार्केट रिसर्च रिपोर्ट एक आई है उसके अकॉर्डिंग आपसे पूछा गया कौन सा जो ब्रांड है वो टॉप मोस्ट ब्रांड है. आप यहाँ पर बता सकते हैं व्हाट आर द 3 टॉप मोस्ट ब्रांड्स वर्ल्ड वाइड. सो द करेक्ट आंसर हियर इज ऑप्शन नंबर सी, दैट इज Amazon. Amazon इज ऑन द फर्स्ट पोजिशन. सेकेंड पोजिशन पर क्या है इस टाइम पर, एप्पल है. नाउ थर्ड रैंक इज बाय द गूगल. गूगल जो है वो फर्स्ट रैंक से कहाँ पर चला गया है, थर्ड रैंक पर चला गया है. फर्स्ट पे कौन आ गया है, अभी Amazon आ गया है. सो ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर याद रख लेनी है. हु इज़ द CEO ऑफ Amazon. Amazon के CEO कौन है, जेफ बेजोस. सो जेफ बेजोस इज़ द सी ऑफ वॉट, Amazon. ये सारी चीज़ें हमारे लिए इस क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट थी. नाउ लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. विच कंट्री रिसेंटली अनाउंस टू बैन सिंगल यूज प्लास्टिक फ्रॉम 2021. नाउ 2021 ईयर से कौन सी ऐसी कंट्री है जो प्लास्टिक को बैन करने वाली है, उनका ये एम है. ये कौन सी कंट्री ने यहाँ पर अनाउंस किया है, यहाँ पर जो हमारा आंसर है वो ऑप्शन नंबर बी है, दैट इज़ कैनेडा. ओके, सो कैनेडा इज़ द करेक्ट आंसर हियर. कैनेडा की कैपिटल क्या है, ओटावा है, एंड द करेंसी इज़ डॉलर. ओके, सो कैनेडा, ओटावा, डॉलर आप यहाँ पर याद रख लेंगे. आपको यहाँ पर इमेज भी दिख रहा होगा, बैन सिंगल यूज प्लास्टिक बाय 2021 एंड द कंट्री नेम्ड इज़ कैनेडा. ओके, सो आई होप इस इमेज से आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी. हु इज़ द प्राइम मिनिस्टर ऑफ कैनेडा, ये आप यहाँ पर कमेंट बॉक्स में बताएंगे. सो लेट्स मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. आर वी जनकिरामन पास्ट अवे रिसेंटली. ही वॉज फॉर्मर चीफ मिनिस्टर ऑफ विच स्टेट. आपसे यहाँ पर पूछा गया है वो किसी स्टेट या यूनियन टेरेटरी के प्राइम चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं, तो आपको बताना है कौन सी यूनियन टेरेटरी या स्टेट के वो चीफ मिनिस्टर थे इससे पहले. सो द करेक्ट आंसर हियर इज ऑप्शन नंबर डी, दैट इज पुडुचेरी. ही वॉज द फॉर्मर चीफ मिनिस्टर ऑफ वट पुडुचेरी. ओके, सो दिस इज द थिंग दैट यू हैव टू रिमेंबर हियर. नाउ हु इज द प्रेजेंट चीफ मिनिस्टर ऑफ पुडुचेरी. पुडुचेरी के जो प्रेजेंट चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है नारायण स्वामी. सो नारायण स्वामी इज द चीफ मिनिस्टर ऑफ वट पुडुचेरी. पुडुचेरी के चीफ मिनिस्टर जो हैं वो नारायण स्वामी हैं. नाउ द क्वेश्चन इज हु हैज़ बीन अपॉइंटेड एज अ इंटरिम चीफ ऑफ जम्मू एंड कश्मीर बैंक. जम्मू एंड कश्मीर बैंक के जो चीफ थे इससे पहले अगर आपको पता हो MD CEO कौन थे, परवेज अहमद थे. नाउ इंटरिम वहाँ के चीफ बनाए गए हैं, उनका क्या नाम है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है. नाउ द नेम इज़ ऑप्शन नंबर बी, दैट इज़ RK Chhibar. RK Chhibar जो है उनको बना दिया गया है इंटरिम चीफ ऑफ जम्मू एंड कश्मीर बैंक. अब उनका इमेज भी देख लेते हैं. ही इज़ द इमेज ऑफ RK Chhibar. RK Chhibar जो है उनका आप यहाँ पर इमेज भी देख सकते हैं. ही इज़ द चीफ ऑफ वट, जम्मू एंड कश्मीर बैंक. ओके, सो आई होप ये सारी चीज़ें जो हैं इस क्वेश्चन से आप यहाँ पर याद रख लेंगे. नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है विच स्टेट कैबिनेट अनाउंस टू गिव 15,000 rupees टू वीमेन हु सेंड देयर चिल्ड्रन टू स्कूल. जो वीमेन अपने चिल्ड्रन को स्कूल में भेजती हैं उनको 15,000 annually दिया जाएगा, तो कौन से स्टेट ने ऐसा अनाउंसमेंट किया है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है. यहाँ पर उस स्टेट की फर्स्ट कैबिनेट मीटिंग हुई थी और उसके चीफ मिनिस्टर भी चेंज हो चुके हैं. नाउ द स्टेट नेम इज़ ऑप्शन नंबर ए, दैट इज़ आंध्र प्रदेश. आंध्र प्रदेश आपको यहाँ से स्टेट याद रख लेना है. आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर चेंज हो चुके हैं, उनका नाम है जगन मोहन रेड्डी. सो जगन मोहन रेड्डी इज़ द चीफ मिनिस्टर ऑफ आंध्र प्रदेश, जहाँ पर फर्स्ट मीटिंग हुई थी. यहाँ पर एक और अनाउंसमेंट हुई थी जहाँ पर 12,500 rupees जो है वो फार्मर्स को प्रोवाइड किए जाएंगे एनुअली एज अ सब्सिडी, एक सब्सिडी की तरह प्रोवाइड किए जाएंगे टू द फार्मर्स. सो ये दो अनाउंसमेंट काफ़ी इंपॉर्टेंट थी इस क्वेश्चन से रिलेटेड, तो आपको दोनों ही पता होना चाहिए. सो अवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज हु हैज़ बीन अपॉइंटेड एज अ इंटरिम CVC
विजिलेंस कमिश्नर. सो सीवीसी विजिलेंस कमिश्नर जो हैं वो कौन बना दिए गए हैं, यहाँ आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है. उनका जो नाम है वो है शरद कुमार, दैट इज ऑप्शन नंबर बी. ऑप्शन नंबर बी इज द करेक्ट आंसर हियर, ये आपको याद रख लेना है. उन्होंने रिप्लेस किसको किया है, केवी चौधरी को उन्होंने रिप्लेस कर दिया है. ओके, सो शरद कुमार ने रिप्लेस किया है केवी चौधरी को. नाउ वेयर इज द हेडक्वार्टर ऑफ सीवीसी, सीवीसी का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, इट इज़ इन न्यू दिल्ली. ओके, सो इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में. सारी क्वेश्चन से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन जो है आपको यहाँ पर याद रखनी काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए. नाउ द इमेज ऑफ शरद कुमार इज हियर, ये जो हमारे हैं विजिलेंस कमिश्नर बन गए हैं, इनका क्या नाम है, शरद कुमार है. आई होप आप इमेज से काफ़ी अच्छे से इसको याद रखेंगी. नाउ अब नेक्स्ट आप यहाँ पर कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि इन 10 क्वेश्चन में से आपके कितने क्वेश्चन यहाँ पर ठीक हुए हैं. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन जो है उसमें आपसे पूछा गया है, हु विल बी द नेक्स्ट प्रोटेम स्पीकर ऑफ द लोकसभा. हमारे जो नेक्स्ट प्रोटेम स्पीकर लोकसभा के हैं वो कौन नियुक्त किए गए हैं, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है. नाउ द करेक्ट आंसर हियर इज ऑप्शन नंबर ए, दैट इज वीरेंद्र कुमार. वीरेंद्र कुमार जो हैं वो किस पार्टी से रिलेटेड, ही इज रिलेटेड टू द बीजेपी, वो बीजेपी पार्टी से रिलेटेड है. उनको प्रोटेम स्पीकर बना दिया गया है लोकसभा का. उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी क्या है, मध्य प्रदेश है. ओके, सो टिकमगढ़ इन मध्य प्रदेश इज द कॉन्स्टिट्यूएंसी ऑफ वीरेंद्र कुमार. उनका इमेज आप यहाँ पर देख सकते हैं, ही इज द प्रोटेम स्पीकर ऑफ व्हाट, लोकसभा. लोकसभा के जो हैं प्रोटेम स्पीकर बन गए हैं. ओके, सो अवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज, हु इज द करंट सेक्रेटरी टू द वाइस प्रेसिडेंट ऑफ एम वेंकैया नायडू. हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट हैं उनके अभी करंट सेक्रेटरी कौन है, उनको फिर से यहाँ पर अपॉइंट किया गया है. दिस इज द री अपॉइंटमेंट, पहले भी वही थे, उनको दोबारा यहाँ पर अपॉइंट किया गया है. हिज नेम इज सुभा राव, दैट इज ऑप्शन नंबर ए इज द करेक्ट आंसर. आई वी सुभा राव जो हैं उनको बना दिया गया है सेक्रेटरी टू द प्रेसिडेंट ऑफ एम वेंकैया नायडू. यहाँ पर आप बता सकते हैं, हु इज द प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया. प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया जो हैं उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी कौन है, ये क्वेश्चन आपके लिए जो आपको यहाँ पर सेशन खत्म हो जाने के बाद कमेंट सेक्शन में बताना है. ओके, सो यहाँ पर आप सुभा राव जी हैं उनका इमेज भी देख सकते हैं, ही इज द सेक्रेटरी टू द वॉट, वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया. ओके, सो अवर नेक्स्ट क्वेश्चन इज, आरबीआई कॉन्स्टिट्यूटेड अ कमिटी टू डील विद द एटीएम इंटरचेंज फी स्ट्रक्चर, हु विल हैड दिस कमिटी. क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, एटीएम से रिलेटेड आरबीआई ने कमिटी बनाई है. काफ़ी एरियाज ऐसे होते हैं जहाँ पर बैंकिंग फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं की जा सकती, नहीं है वहाँ पर बैंक्स, तो ऐसे एरियाज में क्या किया जाएगा, एटीएम जो है वहाँ पर प्रोवाइड किए जाएंगे. इससे रिलेटेड एक कमिटी बनाई गई है, आरबीआई ने जो कमिटी बनाई है उसको हेड जो किया है वो किया है वी जी कनन ने, दैट इज ऑप्शन नंबर सी इज द करेक्ट आंसर हियर. ठीक है, तो आपको यहाँ पर वी जी कनन याद रख लेना. हु इज वी जी कनन, ही इज अ चीफ एग्जीक्यूटिव इंडियन बैंक एसोसिएशन. चीफ एग्जीक्यूटिव हैं वो कहाँ के, इंडियन बैंक एसोसिएशन के. काफ़ी बार आई बी ए का फुल फॉर्म भी पूछा जाता है, तो आपको इंडियन याद रखना है, ना कि इंटरनेशनल है. काफ़ी बार पूछा जा सकता है, व्हाट डज आई मीन्स इन आई बी ए, दैट यू विल से इंडियन बैंक्स एसोसिएशन. ओके, सो यहाँ पर आप इमेज भी देख सकते हैं, ही इज़ वी जी कनन. ये जो है वी जी कनन है जिनको कमेटी का हेड बनाया गया, विच इज़ रिलेटेड टू द ए टी एम. नाउ द क्वेश्चन इज, अकॉर्डिंग टू मैरी मेकर रिपोर्ट, इंडिया कॉन्स्टिट्यूट व्हाट परसेंट ऑफ वर्ल्ड्स इंटरनेट यूजर्स. इंडिया में वर्ल्ड के कितने परसेंट इंटरनेट यूजर्स जो हैं वो रहते हैं, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है. अकॉर्डिंग टू दिस रिपोर्ट, इंडिया हैविंग द सेकेंड लार्जेस्ट वर्ल्ड्स इंटरनेट यूजर्स, दैट इज 12%. ओके, सो 12% इज द करेक्ट आंसर हियर. जो मैक्सिमम है इंटरनेट यूजर्स वो कहाँ पर है, चाइना में है, दैट कॉन्स्टिट्यूट 21%. इंडिया कॉन्स्टिट्यूट्स वर्ड्स, इट कॉन्स्टिट्यूट्स 12% एंड द थर्ड इज USA विद 8%. सो यू हैव टू रिमेंबर ऑल दीज थ्री कंट्रीज. ओके, फर्स्ट इज चाइना, सेकेंड इज इंडिया एंड द थर्ड इज USA. सो अवर फाइनल क्वेश्चन फॉर टूडे सेशन इज, विच ऑफ द फॉलोइंग यूनियन मिनिस्टर विल बी कन्फर्ड विद एलुमनी अवार्ड बाई JNU. जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी जो है वहाँ पर एलुमनी अवार्ड जो है वो कौन से यूनियन मिनिस्टर को दिया जाना है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है. निर्मला सीतारमन, एस जयशंकर जो हैं इन दोनों को वो अवार्ड दिया जाएगा, दैट इज ऑप्शन नंबर ए एंड बी, बोथ आर करेक्ट आंसर हियर. सो ऑप्शन नंबर डी विल बी द करेक्ट आंसर हियर. निर्मला सीतारमन जी हैं वो हमारे फाइनेंस एंड कॉमर्स मिनिस्टर हैं. एस जयशंकर जो हैं हमारे एक्सटर्नल अफेयर्स
मिनिस्टर हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है इस क्वेश्चन से आप याद रख लेंगे। राजनाथ सिंह कौन है अभी इस टाइम पर? ही इज़ द डिफेंस मिनिस्टर ऑफ इंडिया। राजनाथ सिंह जो है डिफेंस मिनिस्टर हैं, उनके पास पहले होम मिनिस्ट्री थी जो अभी किसके पास में? अमित शाह के पास में है। अमित शाह इज़ द होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया। सो दीज आर सम ऑफ द थिंग्स दैट यू हैव टू रिमेंबर फ्रॉम टूडे सेशन। आज सेशन में हमने टोटल 15 क्वेश्चन किए हैं। आई होप ये वाले जो इंपॉर्टेंट जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से आपके दो पीछे दिन गए हैं उनसे वो सारे मैंने आपको कवर करवा दिए हैं। आपके जो क्वेश्चन अगर बच गए होंगे, कुछ भी पॉइंट अगर बचता है, उनको हम नेक्स्ट सेशन में डेफिनेटली कवर करेंगे। सो आप यहाँ पर कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं कि कितने क्वेश्चन यहाँ पर आपके ठीक हुए हैं। एंड अगेन आप जो यहाँ पर बोल सकते हैं कि मैम आप फेस टू फेस पढ़ाएं, मैम आप बोर्ड पर पढ़ाएं। सी आई एम रिकॉर्डिंग दीज क्लासेस फ्रॉम माई होम एंड एज वेल एज सून एज आई विल बी फीलिंग बेटर आई विल बी फाइन, सो आई विल बी रिकॉर्डिंग द क्लासेस फ्रॉम द स्टूडियो ओनली। ओके, सो आई होप यू विल कोऑपरेट टिल देन। सो दिस वॉज ऑल अबाउट टूडे। सो इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन कमेंट डाउन इन द कमेंट सेक्शन। सो आई थिंक